शादी के बाद मेरी माँ ने मेरी बीवी से कहा, आज खाना तुम बनाओगी। जिसने पानी का गिलास उठाकर कभी नहीं पिया था उसे मेरी माँ ने हुक्म दिया। वो उठी और जैसे तैसे करके 3-4 घंटे लगाए और खाना बनाया, मगर खाने में नमक ज्यादा हो गया। वो माँ के टेस्ट के मुताबिक नहीं था, इसलिए खाना घर के किसी फर्द ने नहीं खाया और सब मेरी बीवी पर तंज करने लगे कि अपनी माँ के घर से ये सीख कर आई हो। मैं 8 घंटे की ड्यूटी के बाद घर आया तो अभी घर में बैग रखा ही था कि मेरी माँ मुझसे कहने लगी, हम तो सुबह से भूखे हैं, तुम जाओ और बाजार से खाना ला कर दो। मैंने एक नज़र अपनी सहमी हुई बीवी पर डाली और मार्केट चला गया। खाना लेकर आया तो सब खाने लगे। मैंने अपनी बीवी का हाथ पकड़ा और किचन में ले